हमला में 2 दर्जन से ज्यादा लोग घायल भी हो गए हैं। नासा का आर्टेमिस 1 मिशन पूरा हो गया है और ओरियन स्पेसक्राफ्ट। इसका मतलब दोस्तों ये ऑडियो सेक्शन का ऑल पार्ट्स हो गया। ये LG कंपनी का एक अल्ट्रा स्लिम 15 इंची टीवी है, आप देख सकते हो। इसका चैसिस भी आप देख सकते हो। तो इसका जो मेन प्रॉब्लम है लो साउंड प्रॉब्लम, बहुत साउंड कम आ रहा है, ये इसका मेन प्रॉब्लम है। तो इसका ओरिजिनल स्पीकर अभी नहीं है, एक स्पीकर ख़राब था वो ओपन हो गया, और यहाँ पर जो स्पीकर था मैं अभी ओपन किया, ये नॉर्मल सा मार्केट का स्पीकर यहाँ पर कनेक्शन है। तो ये स्पीकर से बहुत साउंड कम आ रहा है। इसका पिक्चर बिल्कुल ओके आ रहा है, बट पिक्चर का अंदर थोड़ा सा प्रॉब्लम है, तो ये बाद में देखूंगा। मेन आपको वीडियो का अंदर जो देखूंगा कि इसका लो साउंड प्रॉब्लम कैसे रिपेयर किया जाता है, प्रैक्टिकल वीडियो। तो फर्स्ट लो साउंड प्रॉब्लम जब आएगा तो स्पीकर आपको एक बार ज़रूर अलग से स्पीकर लगा के देखना पड़ेगा। बट दोस्तों इसके स्पीकर में अलग से लगा के देखा, सेम कंडीशन। तो चलिए मैं साउंड म्यूट करके रखा हूँ, आपको साउंड एक बार ऑन करके दिखाता हूँ। चलिए मैं म्यूट ऑन कर देता हूँ। 4,647 हेक्टेयर में फैली कृषि फसल बर्बाद हो गई है, जबकि देखिए दोस्तों इस तरह इसका साउंड आ रहा है। दिल्ली एनसीआर की हवा अब भी जहरीली, कई जगहों पर AQI बहुत खराब श्रेणी में दर्ज किया गया है। शपथ मुताबिक दिल्ली का AQI 301 दर्ज किया गया। देखिए दोस्तों इस तरह साउंड आ रहा है। 2 दिन के दौरान तापमान में गिरावट दर्ज की गई। टीवी अभी चल रहा है। तो इस तरह प्रॉब्लम रिपेयर करने के लिए मैं सप्लाई को फर्स्ट ऑफ किया। आप देख सकते हो इसका वायरिंग वगैरह सब कुछ आउट कर दिया, और ये अलग सा जो स्पीकर का पॉइंट है ये भी आउट कर दिया, क्योंकि पार्टी को मैं अभी बात है कि आप न्यू स्पीकर लेके आओ मैं एक साथ लगाने के बाद, और पहले इसको जो PCB प्रॉब्लम है वो रिपेयर करके रखता हूँ। तो चलिए अभी इसी टाइम PCB को रिपेयर करूँगा, ठीक है। ये जो PCB को रिपेयर करूँगा, और इसका ऊपर एक ट्रांजिस्टर मैं दे दिया, इसका वाइब्रेट भी नहीं आ रहा है, इतना कम साउंड आपको जो दिखाया। और इसका ऑडियो वीडियो कॉर्ड देखिए, ये वीडियो का और ये ऑडियो का एक ही इनपुट है। तो एक ही इनपुट लगाने के बाद इसका दोनों साइड स्पीकर का जो दोनों पॉइंट है दोनों साइड साउंड आउटपुट हो जाएगा। तो देखिए प्रैक्टिकली वीडियो के अंदर आपको जो दिखाना चाहता हूँ, आपको थ्योरी वीडियो बहुत करके दिखाया, आपको किस तरह चेक करना पड़ेगा। देखिए फर्स्ट ये PCB को उल्टा किया, ठीक है। उल्टा करने के बाद ये जो ऑडियो पॉइंट है ऑडियो पॉइंट को आपको बाहर करना पड़ेगा। तो चलिए वीडियो कॉर्ड में इनपुट किया, क्योंकि अभी ये वीडियो कॉर्ड का साथ इसका जो नेगेटिव है ये नेगेटिव PCB का साथ कनेक्शन है, और ये दोस्तों ऑडियो का इनपुट पॉइंट है, ठीक है। सेट टॉप बॉक्स से भी प्रॉब्लम हो सकता है, इस तरह प्रॉब्लम आप बहुत कुछ ट्राई करने के बाद प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा तो सेट टॉप बॉक्स का कॉर्ड, सेट टॉप बॉक्स ये भी आपको एक बार देखना पड़ेगा। तो ये मैं साइड कर देता हूँ। अभी इसी टाइम दोस्तों एक बार सप्लाई देकर आपको दिखाता हूँ। देखिए सप्लाई दे दिया, और स्क्रीन पर आपको दिखाना चाहता हूँ कि टीवी चालू है कि नहीं है। आपको टीवी ऑन ये दिखना पड़ेगा, ठीक है। तो थोड़ा रुकना पड़ेगा। देखिए टीवी अभी चालू हो गया। तो फर्स्ट आपको देखना पड़ेगा इसी तरह प्रॉब्लम, ये ऑडियो IC है, ये ऑडियो IC का फॉल्ट है क्या, इसका सप्लाई का फॉल्ट है क्या, और ऑडियो जो इनपुट लाइन है इसका अंदर फॉल्ट है क्या, ये प्रोसेसर IC फॉल्ट है कि ना, ये सब कुछ आपको स्टेप बाय स्टेप देखना पड़ेगा। जितना बात है कुछ भी एक सेक्शन फॉल्ट हो सकता है, कुछ भी पार्ट्स फॉल्ट हो सकता है, साउंड IC भी फॉल्ट हो सकता है, प्रोसेसर IC भी फॉल्ट हो सकता है, इसका इनपुट सिग्नल लाइन का कुछ फॉल्ट हो सकता है, साउंड IC ऑडियो IC का बायसिंग पार्ट्स फॉल्ट हो सकता है। इसलिए ये जो ऑडियो IC को इस तरह आपको टच करके देखना पड़ेगा। टच करने के बाद जरूर एक हमिंग साउंड मिलेगा। देखिए यहाँ पर टच करने के बाद स्पीकर का अंदर एक हमिंग साउंड देखा जाता है। अब इस स्पीकर पर फॉलो कीजिए, यहाँ पर मैं टच कर रहा हूँ। देखिए दोस्तों स्पीकर का जो ट्रांजिस्टर रखा है स्पीकर का ऊपर वाइब्रेट हो रहा है। तो यहाँ पर टच करने के बाद तो दोस्तों आपका और कॉन्फर्म करने के लिए इसी तरह एक छोटा सा स्क्रू ड्राइवर कुछ भी आप ले सकते हो, और ये IC का एक एक पिन पर आप टच कर सकते हो। देखिए ये जो पिन है ये पिन पर टच करने के बाद बहुत जोर से आवाज़ आ रहा है। देखिए स्पीकर पर फॉलो कीजिए। मतलब दोस्तों इसका ये ऑडियो पिन है, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा, देखिए ये जो ऑडियो कॉर्ड है आपको, ये जो ऑडियो पॉइंट है ये जो लाइन का अंदर जा रहा है, आपको और अच्छा करके मैं दिखाना चाहता हूँ। देखिए ये ऑडियो पॉइंट है, ये यहाँ से ऑडियो इन होता है, यहाँ ये भी ऑडियो पॉइंट है। इस तरह टच करने के बाद देखिए तो ये जो ऑडियो इन होता है ये लाइन का पता करके देखना पड़ेगा। ये यहाँ से जा रहा है इधर,
इधर और इधर। तो दोस्तों ये आईसी का साथ एक पिन का साथ कनेक्शन है। यह तक दोस्तों बहुत ज़ोर से ऑडियो आ रहा है, तो क्या करना पड़ेगा, देखिए ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये पॉइंट लेकर आपको यहाँ पर टच करके देखना पड़ेगा। कार्रवाई ईरान के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप है। स्वीडन की राजधानी स्टॉकहोम में तो दोस्तों यहाँ पर टच करने के बाद इसका ट्रांजिस्टर ये जंप हो गया। चलिए मैं आपको दोबारा दिखाता हूँ, यहाँ पर टच करके, यहाँ पर टच करके, और ये ट्रांजिस्टर फिर भी जंप हो गया। चलिए आप फॉलो कीजिए और मैं ऑडियो आपको दिखाता हूँ। इस दुर्घटना में 2 दर्जन से ज्यादा लोग घायल भी हो गए हैं। नासा का आर्टेमिस 1 मिशन पूरा हो गया है और ओरियन स्पेसक्राफ्ट। इसका मतलब दोस्तों ये ऑडियो सेक्शन का ऑल पार्ट्स ओके है। इस तरह साउंड देखने को नहीं मिलेगा, तो ये ऑडियो आईसी का सप्लाई आपको चेक करना पड़ेगा, ठीक है, और ऑडियो आईसी का बायसिंग लाइन को आपको चेक करना पड़ेगा। मतलब ये जो आईसी तक लाइन, इसका आउटपुट सेक्शन, ये सेक्शन ओके है, और लो साउंड जो प्रॉब्लम है इसका इनपुट सेक्शन का प्रॉब्लम है। तो चलिए इनपुट सेक्शन को भी आपको चेक करके दिखाता हूँ किस तरह चेक किया जाता है। देखिए दोस्तों, इनपुट का ये जो नीचे वाला पॉइंट, ये ऑडियो इनपुट का, तो इसका मतलब ये नेगेटिव है, और ये दो कुछ भी एक पॉइंट ऑडियो इनपुट का होगा। तो यहाँ पर टच करके आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर टच किया, बहुत हल्का सा साउंड आ रहा है। देखिए बहुत हल्का सा साउंड आ रहा है। और दोस्तों ये साइड ऑडियो आउटपुट का, तो ये जो लाइन जा रहा है इसका अंदर क्या है, ये जो लाइन है बीच में दोस्तों देखिए एक जेनर डायोड है, जेनर डायोड का सिंबल है यहाँ पर, और ये जो लाइन जा रहा है बीच में यहाँ से यहाँ तक एक रेजिस्टेंस है। तो दोस्तों ये रेजिस्टेंस का पास थोड़ा सा साउंड जोड़ आ रहा है। तो ये जो रेजिस्टेंस है बीच में, ये रेजिस्टेंस का अंदर, रेजिस्टेंस का ये साइड दोस्तों इनपुट है और ये साइड दोस्तों आउटपुट है, इसका अंदर थोड़ा सा साउंड आ रहा है। उसका बाद दोस्तों ये कैपेसिटर है। एक साथ दिखाई देव जोशी करेंगे। तो दोस्तों एक कैपेसिटर पर टच करने के बाद जो ट्रांजिस्टर मैं यहाँ पर आपको लगा के देखा है, वो ट्रांजिस्टर जंप हो गया। मतलब ये लाइन भी ओके है, सिर्फ इसका इनपुट लाइन का देखिए इनपुट बहुत लो साउंड है। तो इसीलिए चलिए मैं सप्लाई ऑफ करके आपको दिखाना चाहता हूँ कि ये लाइन को ही आपको अच्छा करके देखना पड़ेगा, ठीक है, ये लाइन को आपको अच्छा करके देखना पड़ेगा। यहाँ पर इनपुट है, बीच में एक प्रोटेक्शन के लिए डायोड है, जेनर डायोड। तो दोस्तों हो सकता है ये जेनर डायोड फॉल्ट हो गया, ठीक है। तो इसी तरह ऑडियो लाइन को इस तरह चेक करना पड़ेगा। जो आपको देखा है बीच में एक रेजिस्टेंस है, इसके बाद एक कैपेसिटर है, और ये जो लाइन जा रहा है यह आईसी का एक पिन का अंदर चला गया। मान लो ये जो रेजिस्टेंस के बाद साउंड थोड़ा जोर आ रहा है कैपेसिटर पर, और जो आ रहा है, तो यहाँ पर टच करने के बाद साउंड नहीं आएगा। तो दोस्तों ये आई से भी फॉल्ट हो सकता है, ठीक है, ये आई से भी फॉल्ट हो सकता है। बट दोस्तों इसका अंदर साउंड मिल गया, तो ये जेनर डायोड फॉल्ट है। तो पूरा स्टेप आपको बताया किस तरह चेक करना पड़ेगा, कौन सा पास प्रॉब्लम है। दोस्तों ये आईसी फॉल्ट होगा तो साउंड नहीं आएगा। तो यहाँ से जो ऑडियो सिग्नल है ये डायरेक्ट ये जो पॉइंट पर आपको देखा है, ये जो जंपर पर दिखाया, ठीक है, ये जो जंपर आपको देखा है, ये जो ऑडियो का जंपर, ये जंपर पर आपको यहाँ से ये जो इनपुट पॉइंट है, यह से डायरेक्ट वायर कनेक्शन करेगा तो तब भी साउंड आ जाएगा, आईसी खराब होगा तो, ठीक है। तो फटाफट चलिए ये जो डायोड है, जेनर डायोड है, ये जेनर डायोड का निशान है, ये डायोड ओपन करने के बाद आपको एक बार दिखाता हूँ। तो दोस्तों इसका अंदर देखिए, यहाँ पर आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ। ये देखिए यहाँ पर ये जो डायोड है, ये डायोड को मैं सोल्डरिंग ओपन किया, तो ये जेनर डायोड तो दोस्तों कितना वैल्यू पता नहीं चल रहा है। तो मेरा पास देखिए 5 वोल्ट का जेनर डायोड है। ये पोजीशन पर मैं एक 5 वोल्ट जेनर डायोड लगा के, ठीक है, यहाँ पर 5 वोल्ट जेनर डायोड लगा के यहाँ पर आपको दिखाता हूँ, ठीक है। बार दोस्तों ये जेनर डायोड लगाने का पहले चलिए मैं आपको एक बार कंफर्म कराता हूँ कि ये डायोड शॉर्ट हो जाएगा। तो ये डायोड तो मैं अभी ओपन है और ये प्रोटेक्शन के लिए डायोड यूज़ होता है, तब भी साउंड जरूर आ जाएगा। चलिए मैं सप्लाई दे देता हूँ। देखिए सप्लाई दे दिया और अभी थोड़ा वेट करना पड़ेगा। देखिए दोस्तों इसका वीडियो आ गया और देखिए यहाँ पर तो डायोड ओपन है,
देखिए ये पोजीशन जो ऑडियो लाइन का अंदर डायोड ओपन है, अभी यहाँ पर टच करने के बाद बहुत जोर साउंड जरूर आ जाएगा। धमाकेदार शुरुआत करें। आज ही अपने नजदीकी दोनों शोरूम। तो दोस्तों अब जरूर देखा होगा साउंड इसका आ गया, देखिए। हाँ शुक्ला जी, भिजवाना सिर्फ अल्ट्राटेक ही। मान गए बेटा, पर अल्ट्राटेक ही क्यों? आप ही ने तो कहा था कि घर जिंदगी में सिर्फ। दोस्तों चलिए अभी प्रोटेक्शन के लिए जो डायोड यहाँ पर था, यहाँ पर मैं 5 वोल्ट का जेनर डायोड लगा देता हूँ। ठीक है, आप 4148 डायोड भी यूज़ कर सकते हो। दोस्तों अब देखिए फाइनली ये पोजीशन पर मैं 5 वोल्ट का एक जेनर डायोड लगाया। आप देख सकते हो ये जो पोजीशन है यहाँ पर 5 वोल्ट का एक जेनर डायोड लगाया, और लगाने के बाद मैं इसका सप्लाई दे दिया, इसको ऑन कर दिया। ठीक है, और अभी चलिए एक बार आपको दिखाना चाहता हूँ कि साउंड मैं म्यूट करके रखा हूँ। ठीक है, और ऑडियो वीडियो कोड इसका अंदर कनेक्शन है। और चलिए मैं म्यूट को ऑन करके आपको एक बार दिखाता हूँ। ये तो अपनी जुबान है। जुबान एक हो तो दिल भी एक होने चाहिए। बोलो जुबान केसरी। अभी दोस्तों इसका साउंड को मैं ऑफ कर दिया। ठीक है, आपको मैं जो बताना चाहता हूँ कि इसका पिक्चर क्वालिटी जो अच्छा होना चाहिए, ये पिक्चर क्वालिटी अच्छा नहीं है। कैमरा का अंदर ओके लग रहा है, बट इसका जो मेन पिक्चर का क्वालिटी होना चाहिए, जितना अच्छा क्वालिटी होना चाहिए, ये नहीं है। तो इसका 180 वोल्ट ये भी ओके है, बेस बोर्ड का ऑल पार्ट्स भी ओके है, ऑल वोल्टेज भी ओके है। इस तरह प्रॉब्लम जब आ जाता है, बहुत न्यू टेक्नीशियन क्या करता है, बेस बोर्ड भी चेंज करके देखता है, पिक्चर ट्यूब भी प्रॉब्लम मन में लग रहा है, EST भी प्रॉब्लम लग रहा है। EST को एडजस्ट करने के बाद रिक्रेस लाइन भी आ जाता है और हाई ब्राइटनेस का साथ। बट दोस्तों ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व किया जाता है, तो चलिए मैं आपको थोड़ा रिपेयर करने के बाद आपको बताऊंगा कि कौन पोजीशन का ये फॉल्ट है जब पिक्चर क्वालिटी डाउन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, फाइनली दोस्तों ये टीवी का अंदर मैं इसका जो ओरिजिनल टाइप जो स्पीकर है, ये दोनों स्पीकर को लगाया। ठीक है, आप देख सकते हो पुराना वाला ये स्पीकर से टेस्ट करके दिखाया और ये स्पीकर चेंज किया। एक स्पीकर था इसका अंदर सैंपल लेके, ये 2 स्पीकर को मैं लेके आया। ठीक है, मतलब जो कस्टमर को मैं बात है वो लेके मुझे को दे दिया और मैं लगाया। और फाइनली इसका जो पिक्चर प्रॉब्लम मैं रिपेयर किया ऑलरेडी, तो आपको वीडियो लॉन्ग नहीं करना चाहता हूँ, आपको दिखाना चाहता हूँ सिर्फ ये पोजीशन कि देखिए ये पोजीशन का एक डायोड है, जेनर डायोड। आप अच्छा करके फॉलो कीजिए। तो ये जो जेनर डायोड है, ये डायोड को मैं चेंज किया। ये डायोड, ये जो वीडियो का इनपुट पॉइंट है, ये इनपुट लाइन का साथ ये डायोड नेगेटिव का साथ, ये दोस्तों प्रोटेक्शन के लिए यूज़ किया है। जो दोस्तों आपको ये साउंड का डायोड चेंज करके दिखाया, ये भी प्रोटेक्शन के लिए यूज़ होता है। तो दोस्तों ये दोनों डायोड प्रॉब्लम है, ये दोनों डायोड को मैं चेंज किया, आपको मैं दिखा सकता हूँ ये दोनों डायोड है। तो दोस्तों ये दोनों जेनर डायोड है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं 5 वोल्ट का जेनर डायोड लगाया साउंड सेक्शन का अंदर, और वीडियो लाइन का अंदर यहाँ पर भी 5 वोल्ट जेनर डायोड आप यूज़ कर सकते हो। मैं 3.3 वोल्ट जेनर डायोड यूज़ किया। अब 4148 डायोड भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। लगाने के बाद इसका पिक्चर क्वालिटी ओके आ गया। चलिए मैं आपको एक बार करके ही दिखाता हूँ कि इसका पिक्चर एक्चुअली कैमरा का अंदर अच्छा नहीं दिखा जाएगा जो पहले आपको दिखाया, बट अभी इसी टाइम एक बार तब भी दिखाना चाहता हूँ कि इसका पिक्चर क्वालिटी कितना अच्छा आ रहा है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। टीवी पर मैं सप्लाई दे दिया। आज बेकसूर होते हुए भी जानवरों से भी ब्रो इधर देख, पेटीएम से अब किसी भी यूपीआई ऐप पे पैसे ट्रांसफर कर, मीन्स भाईचारे के बीच कोई रुकावट नहीं। हो गया, आ गया। पेटीएम करो। मेरी नजरों से चुना, तेरी हरकतों से सुना, कभी जीती तू, कभी मैं हारा, फिर भी खूबसूरत है ये नजारा, क्योंकि इसमें है खुला कुछ मेरा, कुछ तुम्हारा। अमेजिंग